दोस्तों ये एक मुंबई का गेम है। इसको जो जीतेगा उसे पूरे साल का राशन फ्री मिलेगा। और तो दोस्तों इस गेम को खेलने का कोई एंट्री फीस भी नहीं लगाएगा। ये सुनते भाई जल्दी में आगे आते हैं, लेकिन जिस स्पीड से आते हैं उसी स्पीड से रिटर्न चले जाते हैं। फिर ये भाई आते हैं, लेकिन इनका तो तुरंत गाड़ी रिटर्न आ जाता है। लेकिन जब ये भाई आते हैं तो इनके साथ कुछ ऐसा होता है जिसे देख आप चौंक जाएंगे। उससे पहले आपका एज क्या है कमेंट करके बताइए। और ये भाई तो सबको पीछे छोड़ गेम जीत अपने लिए पूरे साल का राशन ले लेता है।